إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون دینِ اسلام جو اللہ عز و جل نے قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے پسند فرمایا، یہ دین اللہ نے اپنی رحمت سے پورا فرما دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ عز و جل قرآن حکیم کی آیات اتارتا ہے، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ، میں نے آج تم پہ تمہارا دین پورا کر دیا۔ ایک یہودی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وارضہ سے آ کر سوال کرتا ہے کہ آپ کی کتاب میں یہ آیت کہ اللہ نے اس دین کو پورا کیا، اپنی نعمت کو پورا کیا، تمہارے لیے اسلام کو پسند کیا، اگر یہ آیت ہماری کتاب میں اترتی، ہم یہودیوں پہ نازل ہوتی، جس دن یہ نازل ہوتی اس دن کو ہم عید کا دن پکڑ لیتے۔ عمر ابن خطاب فرماتے ہیں اللہ کا شکر ہے کہ یہ آیت جمعے کے دن نازل ہوئی، اور جمعے کا دن مسلمانوں کی عید کا دن ہے۔ اللہ نے اس دین کو پورا کر دیا۔ اب دین کی کوئی بات، دین کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں جو ناقص ہو، جو ادھورا ہو، انکمپلیٹ ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں جانے والی کوئی ایسی بات نہیں جو میں نے تمہیں بتائی نہ ہو، جہنم میں لے جانے والا کوئی ایسا عمل نہیں جس سے میں نے روکا نہ ہو، بلکہ حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر سے خطاب کر کے سوال کرتے ہیں، هل بلغت، کیا میں نے اللہ کا دین پورا پہنچا دیا؟ سارے صحابہ فرماتے ہیں یک زبان ہو کر، نعم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ نے دین کو پورا بیان فرما دیا، پوری امانت پہنچا دی۔ اللہ کے نبی آسمان کی طرف منہ کر کے کہتے ہیں یا ربی فاشہد، اے اللہ گواہ ہو جا، اسلام کی نعمت جو تو نے مجھے دی تھی وہ میں نے اپنی امت تک بیان کر دی۔ اب دین کی معاشرت ہو، انسان کی معیشت ہو، تجارت ہو، عبادت ہو، نکاح ہو، طلاق ہو، نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکات ہو، دین کا ایک ایک مسئلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک قانون اس کا اعلان بھی کر کے گئے، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جو میری شریعت میں نہیں، میں نے بیان نہیں کیا، اللہ نے اس کا حکم نہیں دیا، میری سنت میں موجود نہیں ہے، وہ عمل کرنے والا مردود ہے، وہ عمل اللہ کے دربار میں قبول نہیں ہو سکتا، وہ عمل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں موجود نہ ہو۔ اسی لیے فرمایا کل محدثۃ بدعۃ، دین اسلام کے اندر ہر نئی چیز بدعت ہے، کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے، کل ضلالۃ فی النار، ہر گمراہی جہنم میں لے کر جاتی ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
जिसने बिदअती की तकरीम की, बिदअती की इज्जत की, बिदअती की को पनाह दी, बिदअती को पनाह देने वाले पर अल्लाह की लानत है। बिदअती की इज्जत और तकरीम करने वाले की मिसाल ऐसे है जिसने इस्लाम की इमारत को गिराने में मदद दी हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, बिदअती से अल्लाह तौबा की तौफीक को छीन लेता है, उसके उसके लिए तौबा का दरवाजा, उसके लिए तौबा की उम्मीद खत्म हो जाती है। जानी जिना करता है, उसके दिल में है मैं जिना कर रहा हूं। शराबी शराब पीता है, उसके दिल में है मैं गुनाह कर रहा हूं। चोर चोरी करता है, उसके दिल में है मैं गुनाह कर रहा हूं। वो कभी भी तौबा कर लेगा, लेकिन दीन इस्लाम के अंदर बिदआत का इजाफा करने वाला, वो गुनाह समझ के करता है या सवाब समझ के? वो तो सवाब समझ के करता है। जब उसको ये अकल ही नहीं, ये शऊर ही नहीं कि मेरा ये अमल तो गुनाह है, हराम है, दीन में इजाफा है, तो वो तौबा कैसे करेगा? वो तो उसको अजर और सवाब और दर्जात की बुलंदी समझ के बयान करता है, अमल करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तरक्तु फीकुम अमरैन, मैंने दो चीजें तुम्हें दी हैं, क़यामत की दीवारों तक तुम कभी गुमराह नहीं हो सकते अगर इन दो चीजों को थामे रखा। किताबुल्लाह, एक तो अल्लाह की किताब है, वो सुन्नती, और एक मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। इस तमहीद को अपने सामने रखिए कि दीन इस्लाम में हर वो अमल जो कुरान में मौजूद ना हो, हदीस रसूल में मौजूद ना हो, सुन्नत मुताहरा खाली हो, उस अमल को जब सवाब समझ के, अजर समझ के किया जाए, नेकी की बुनियाद पे किया जाए, वो अमल इंसान को बर्बादी की तरफ ले जाता है। अब आइए गौर करते हैं, रबीउल अव्वल की आज 2 तारीख है, रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो चुका, और इस महीने के अंदर हमारे मुआशरे में खास तौर पर बिदआत के वो दरवाजे खुलते हैं, वो बिदआत की जाती हैं, सुन्नत पे छुरियां चलती हैं। जश्न ईद मिलादुन नबी, बड़े बड़े पोस्टर लगते हैं, इश्तिहारात छपते हैं, झंडियां लगती हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जश्न है। अब आइए सोचिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पे जश्न मनाना, खुशियां मनाना, चरागा करना, लाइटिंग करना, झंडियां लगाना, देगे पकाना, खुशबुएं लगाना, अगरबत्तियां सजाना, करने वाला क्या समझता है कि इससे सवाब मिलता है, नेकियों में इजाफा होता है, दर्जात की बुलंदी होती है। अगर ये दीन होता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करके जाते, 40 साल जिंदगी नबी की नबुवत से पहले, 13 साल मक्के की जिंदगी, 10 साल मदीने की जिंदगी, लेकिन अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम की 63 साल जिंदगी के अंदर ईद मिलादुन नबी के जश्न का तस्वर भी नहीं है। आइए जरा गौर करते हैं, ईद मिलादुन नबी, इसका मायना मफहूम क्या है, मिलाद का मतलब क्या है? मिलाद का मायना है कि अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम कब पैदा हुए, कहां पैदा हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश मक्कातुल मुकर्रमा, यहां पर इस वक्त लाइब्रेरी बनी हुई है हरम के करीब, मशहूर मारूफ यही है कि यहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम की पैदाइश पर मुख्तलिफ रिवायात, 12 रबीउल अव्वल की रिवायत भी है, शिया हजरात 17 रबीउल अव्वल की रिवायत पेश करते हैं, लेकिन सही तरीन रिवायात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 रबीउल अव्वल को पैदा हुए। पीर के दिन सुबह के वक्त 20 या 22 अप्रैल 571 ईस्वी में, और आपकी वफात 12 रबीउल अव्वल को हुई, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात 12 रबीउल अव्वल को हुई।
ये मेराज का मफहूम और मायनी है। अल्लाह के नबी कब पैदा हुए, अल्लाह के नबी कहां पैदा हुए, अल्लाह के नबी किस दिन पैदा हुए, अल्लाह के नबी की वफात कहां हुई, कब हुई, ये मेराज का मफहूम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाबे किराम, वो दौर जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारंटी दी थी, बेहतरीन दौर मेरा, फिर मेरे बाद आने वालों का, फिर मेरे बाद आने वालों का। मेराज का यही मफहूम शुरू से लेकर मारूफ रहा। सातवीं सदी में, याद करना, सातवीं सदी में, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के एक तवील अरसे के बाद, सातवीं सदी में ईद मिलाद की बिदअत जो आज इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के बाजारों में नजर आती है, इसका आगाज न अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत से पहली जिंदगी में, न मक्के की जिंदगी में, न मदीना की जिंदगी में, न अबू बकर की खिलाफत में, न उमर की खिलाफत में, न उस्मान की खिलाफत में, न अली की खिलाफत में, न हसन की खिलाफत में, न मुआविया की खिलाफत में, न यजीद की खिलाफत में, रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, ये सारे खिलाफतों के दौर इस बिदअत से खाली है, महफूज है। इस बिदअत का आगाज सातवीं सदी हिजरी के अंदर हुआ। मूसल का इलाका, अरबल का बादशाह मलक मुजफ्फर, सबसे पहले मलक मुजफ्फर ने ईद मिलादुन नबी की यह बिदअत का आगाज किया। ईद मिलादुन नबी की बुनियाद पर, इस टॉपिक पर सबसे पहले लिखे जाने वाली किताब अबुल खत्ताब इब्ने दहिया ने लिखी। यह किताब सातवीं सदी हिजरी के अंदर, इससे पहले जमाना पाक था इस बिदअत से। अबुल खत्ताब इब्ने दहिया अरबल के बादशाह के सामने पेश होता है इस किताब को लिखकर। जब उसने सुना बादशाह ने यह बिदअत बनाई है, उसने बादशाह के लिए किताब लिखकर पेश की, आपने जो अमल किया है बड़ा अच्छा अमल है, बड़ा सवाब होता है, बड़ा अजर मिलता है। बादशाह ने खुश होकर इसको 1000 अशरफियां दी और इस किताब का नाम अतनवीर फी मौलिद अल-बशीर अन-नज़ीर। बादशाह ने मिलाद मनाई, पेटू मुल्ला ने किताब लिखकर पेश कर दी, आइए अब इन दोनों को, बादशाह अरबल शाह मुजफ्फर अबुल खत्ताब इब्ने दहिया, इन दोनों को लेकर हम आइमा की अदालत में चलते हैं, मुहद्दिसीन से इनके बारे में सवाल करते हैं कि ये दोनों कितने नेक लोग थे, इनकी इनकी अदालत कैसी थी, इनकी सदाकत कैसी थी। अलामा जलालुद्दीन सुयूती रहिमहुल्ला अपनी किताब में लिखते हैं कि मलक मुजफ्फर जिसने जश्न ईद मिलाद को की बिदअत को ईजाद किया, उसने ईद मिलाद की एक महफिल सजाई जिसके अंदर बकरियां भून के, मुर्गे भून के, हलवे के पेड़े, बेहतरीन दस्तरखान, मुर्गे बकरे हलवे फिरनिए सजी हुई, और नाचने गाने वाले सूफियों को इकट्ठा किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस अमल से सारी जिंदगी नफरत करते रहे, मना करते रहे, सास से अल्लाह के नबी को नफरत थी, सास से रसूलुल्लाह सल्लम ने मना किया, लेकिन इस बादशाह मुजफ्फर ने अपने दस्तरखान पर सूफिया को बुलाया जिन्होंने बकायदा डांस किया, नाचे गाए, कवालियां हुई, धमाल बजे, ढोल बजा, और फिर मौलवियों ने अपने हलाल के लिए कई दरवाजे खोले हुए होते हैं। अगर कोई टेलीविजन की अदाकारा कंजरी डांस करती है तो मौलवियों के फतवे आ जाते हैं, हराम है ये डांस, गुनाह है ये करना। और दरबार के ऊपर जब मौसीकी की महफिल होती है, दरबार के ऊपर जब कवाली होती है तो बेहतरीन टॉप के साज बजाने वाले आते हैं, और फिर मुल्ला वहां पर डांस भी करता है, भंगड़े भी डालता है। अब चूंकि इस दरबार की, इस मौसीकी की महफिल को कवाली का मुकद्दस नाम दिया गया है, अब यहां पर डांस भी किया जाए तो वो हराम नहीं होता, बल्कि वो होता, जी आपको नहीं पता इन पे हाल आ गया है, ये हालो बेहाल हो गए हैं। वो सूफी डांस करते रहे महफिल मिलाद पर,
और ये बादशाह मलक मुजफ्फर भी उनके साथ मिलकर नाचता रहा। अल्लामा ताजुद्दीन फाकिहानी फरमाते हैं रहिमहुल्ला, मिलाद की बिदअत झूठ बोलने वालों ने और अपने नफ्स की परस्तिश करने वालों ने इसकी ईजाद की। ये सुन्नत रसूलुल्लाह नहीं है, ये सहाबा का अमल नहीं है, ये खैरुल कुरून के अंदर होने वाला काम नहीं है। अल्लामा ज़हबी रहिमहुल्ला फरमाते हैं अबुल खत्ताब झूठी बातें लोगों में मशहूर किया करता था। जिसने किताब लिखी इब्ने दहिया, ये झूठ अपने पास से बना बनाकर घड़ घड़ कर माशरे के अंदर मशहूर किया करता था। इब्ने हजर अस्करानी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं अबू खताब तावीज गंडे किया करता था, दरबार परस्त था, कबर परस्त था, ये तावीज फरोश था, ये तावीज गंडे किया करता था, खबीसुल लिसान था, अहमक था और दीन की बुनियादी बातों को भी नहीं जानता था। ये इसका आगाज है इस ईद मिलादुन नबी का, जिसके बड़े बड़े इश्तिहार छपते हैं, जिसके बैनर लगते हैं, लाइटिंग होती है और पता नहीं क्या कुछ होता है। आइए अब देखें सातवीं सदी हिजरी के अंदर जारी होने वाली ये बिदअत। ये तो सातवीं सदी हिजरी में हुई ना, मैं कहता हूं नबी सल्लम की वफात के 7 मिनट बाद भी अगर कोई काम बनाकर दीन में दाखिल किया जाएगा तो वो दीन। नबी फौत हो गए, वही का सिलसिला खत्म हो गया। जब वही का सिलसिला खत्म हो गया, आसमान से उतरने वाला दीन पूरा हो चुका है। अब इस दीन के अंदर अपने पास से कोई इजाफा और कमी नहीं की जा सकती। बर्र सगीर के अंदर जश्न ईद मिलादुन नबी सूफियों के जरिए दाखिल हुई। कहते हैं जी आप नहीं मानते, बर्रे सगीर में दीन इस्लाम सूफिया ने तो फैलाया है, तो वो यही दीन इस्लाम फैलाया है। सूफिया के जरिए ईद मिलादुन नबी बर्रे सगीर पाको हिंद के अंदर आई। और इसकी इब्तदा कैसे हुई, कुछ लोग इकट्ठे होकर एक मकान में बैठकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का जिक्र कर लेते। अल्लाह के नबी फला दिन पैदा हुए, फला जगह पर पैदा हुए, इस तारीख को पैदा हुए। फिर मर्ज बढ़ता गया जो जो दवा की, बिदअत जब आती है तो सुन्नत उठ जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इस अमल से रोका था कि तुम ईसाइयों के पीछे ना चलना। ईसाई अपने नबी के लिए क्रिसमस डे मनाते हैं या नहीं? क्रिसमस डे कौन मनाता है? ईसाई। हम अपने नबी का मना लेते हैं, तो उनके साथ साथ चल रहे हैं या नहीं? और मजे की बात, तारीख का ये इख्तलाफ के नबी 9 रबीउल अव्वल को पैदा हुए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 को पैदा हुए, शिया रिवायात के मुताबिक 17 को पैदा हुए, ये तारीख का इख्तलाफ दलील है कि सहाबा ने इस अमल को नहीं मनाया। क्यों? पाकिस्तान वालों, पाकिस्तान किस दिन आजाद हुआ? क्यों जी? 14 अगस्त को। इंडिया वालों, इंडिया कब आजाद हुआ? 15 अगस्त को। अब 100 साल नहीं, 700 साल भी गुजर जाए तो इख्तलाफ हो सकता है इस तारीख में? क्यों? क्योंकि जिस दिन से आजाद हुआ उसी दिन से जश्न मनाया जा रहा है। हर नस्ल देखती है 14 को पाकिस्तान, 15 को इंडिया का योम आजादी है। कोई इख्तलाफ हो सकता है? पहले दिन से जश्न चल रहा है ना, 100 साल भी गुजर जाएंगे तो इख्तलाफ। और अगर ये जश्न ना होता तो फिर मुर्रखीन में इख्तलाफ होता कि यार पता नहीं 14 का हुआ था, पता नहीं 16 का हुआ था। ये तो पहले दिन से खुशी और जश्न चल रहा है। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले दिन से ये जश्न ईद मिलादुन नबी होता, मीठे की आमद मरहबा, सोहने की आमद मरहबा, प्यारे की आमद मरहबा, हबीब की आमद मरहबा, अगर ये पहले दिन से ये अमल होता तो फिर तारीख में इख्तलाफ। कहते जी आप मानते हो, भला आप कहां मानते हो? अबू जहल, अबू लहब बैठा हुआ था, उसकी सोबिया लोंडी दौड़ती हुई आई और उसने आकर कहा कि ऐ सरदार, तेरे यतीम भतीजा पैदा हुआ है, तेरे भाई अब्दुल्ला के घर में पैदा हुआ है। तो उसने अपनी 2 उंगलियों के इशारे से यूं करके उस सोबिया को आजाद कर दिया खुशी में। देखो वहां भी ईद मिलादुन नबी नहीं मनाते और अबू लहब ईद मिलादुन नबी मना रहा है और उस जश्न के तौर पे सोबिया को आजाद कर रहा है। बल्कि ब्रेक यहां नहीं लगाई झूठ घड़ने वालों ने, कहा हमारे किसी नेक आदमी ने ख्वाब के अंदर अबू लहब को देखा। नेक आदमियों के ख्वाब में अबू लहब आता है,
तो जहन्नम में जल रहा था, लेकिन उसकी एक उंगली से दूध की नहर निकल रही थी, उसको पी रहा था, एक उंगली से शैत निकल रहा था, वो उसको चाट रहा था। किसी ने कहा कि ये क्या, आप तो जहन्नम में जल रहे हो। कहा ये वो दो उंगलियां हैं जिससे मैंने नबी की मिलाद मनाते हुए अपनी लौंडी को आजाद कर दिया था। मेरा सारा जिस्म तो आग के अंदर है, लेकिन दो उंगलियों से दूध और शैत आ रहा है। कुर्बान जाएं, ये जहन्नम के अंदर भी दूध और शैत पिला रहे हैं। आप नहीं मानते जश्न मिलादुन नबी को, हालांकि अबू लहब ने मनाया। हम कहते हैं हम मानते हैं कि अबू लहब ने मनाया, लेकिन थोड़ी सी बात आप भी मान लो कि आप अबू लहब की सुन्नत पे चल रहे हो, हम अबू बकर की सुन्नत पे चल रहे हैं। अबू लहब ने मनाया, तुम भी उसके पीछे लगकर मनाओ, लेकिन अबू बकर ने नहीं मनाया, हम अबू बकर के पीछे चलकर नहीं मनाते। अबुल कासिम ने नहीं मनाया, हम नहीं मनाते। उमर इब्ने खत्ताब ने नहीं मनाया, उस्मान ने नहीं मनाया, अली ने नहीं मनाया, अस्हाबे किराम ने ईद मिलादुन नबी ना ये दिन मनाया, ना ये जश्न का दिन मनाया, ना महफिलें हुई, ना जलूस निकले, ना गधे गाड़ियों और ट्रालियों पे औरतें और मर्द इकट्ठे होकर बाजार में आए। इब्तदा के अंदर सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र पैदाइश होता, फिर आहिस्ता आहिस्ता महफिलों के अंदर क़याम भी होने लगा। आपने सुनी वो नात या नहीं सुनी, आ गए ताज वाले, दम बदम पढ़ो दरूद, हजूर भी हैं यहां मौजूद। बल्कि कुर्सी सजती है, बड़ी खूबसूरत कुर्सी सजती है, हमने भी वो सजी हुई कुर्सी देखी। कहते हैं कुर्सी सजी हुई मेलाद शरीफ के जलसे में, और एक मवाहिद वहां से गुजरा, कहा साहब ये कुर्सी क्यों सजाई है। गुस्ताख वहाबी, तुझे नहीं पता अभी रसूलुल्लाह ने यहां आकर बैठना है, आ गए ताज वाले, दम बदम पढ़ो दरूद, हजरत भी हैं यहां मौजूद। कहा अच्छा माशाल्लाह मुबारक हो, जब अल्लाह के नबी यहां आए तो मुझे भी दिखा देना, मैं भी देखकर सहाबी का शर्फ ले लूंगा। कहा तेरी आंख वहाबी गुस्ताख है, देख नहीं सकती, तैनू नजर नहीं आना। उसने कहा ठीक है, मेरी आंख देख नहीं सकती, ठीक है मैं आंख बंद कर लूंगा, मेरा हाथ लगवा दे आज, मैं आंखें बंद कर लूंगा, मेरा हाथ लगवा देना कि ये रसूलुल्लाह बैठे हुए। फिर क़याम शुरू होने लगा, खड़े हो जाओ के हजूर आ गए, मजलिस से निकल जाए जो बेअदब है। फिर मजीद तरक्की हुई, ये तो घरों में चले, फिर घरों से चलते चलते मस्जिदों तक पहुंचे, फिर मस्जिदों से ये महफिल मिलाद निकलकर बाहर रोड के ऊपर आ गई, सड़क के ऊपर आई, झंडियां लगने लगी, नात खानी होने लगी। अभी भी खैर थी, अभी भी कुछ ना कुछ मौजूदा सूरत हाल से काम हल्का ही था। झंडियां लगती, नाते पड़ी जाती, रसूलुल्लाह सल्लम का जिक्र होता और जुलूस वापिस अपने घरों को चला जाता। लेकिन जब इंसान शैतान के पीछे चलता है तो शैतान उसको हलाक किए बगैर नहीं छोड़ता। झंडिये, नात खानी, और फिर उसके बाद आज ईद मिलादुन नबी के जलूसों पर नजर डाल के देख लो, इंडिया में हो या पाकिस्तान और बांग्लादेश के अंदर हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर जलूस निकल रहा है, उसमें ढोल भी पीटे जा रहे हैं, उसमें चिमटे भी बजाए जा रहे हैं, उसमें सारंगिये भी है। वो काम, वो सरंगियां जो किंजरों के हाथ में थी, वो चिमटे जो कोठे वाले बजाया करते थे, वो ढोल जो मिरासी बजाया करते थे, आज वो सरंगियां, आज वो ढोल, आज वो कड़े, आज वो चिमटे मौलवी और मुल्ला बजाता है और नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लेता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अमल से रोक कर गए, अल्लाह के नबी इस अमल से मना करके गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सांस से नफरत करते थे, ढोल से नफरत करते थे, सरंगी से नफरत करते थे, लेकिन नबी के नाम पर शैतान ने इस उम्मत को कैसे गुमराह किया कि जो अमल अल्लाह के नबी को पसंद नहीं थे उसकी पैदाइश के दिन वही अमाल किए जाते हैं। औरतें बाहर निकलती हैं, अल्लाह की कसम मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से रावलपिंडी के अंदर जलूस देखा, एक काम से हम भी बाजार में से गुजरे, जलूस निकल रहा है, भड़कीले लिबास, मेकअप किया हुआ नौजवान नौखेज लड़किए हैं और नौजवान लड़के हैं, दोनों जलूस में गुजर रहे हैं, वो उससे फिक्रे कसती है, वो उस पर फिक्रे कसता है, और है क्या, ये दोनों आशिकान रसूल हैं। सोचिए, अल्लाह के लिए सोचिए, नबी के नाम पर
नबी की शरीयत पर, नबी की सुन्नत पर, नबी के दीन पे छुरियां चलाने वालों, एक लम्हे के लिए तो सोचो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मस्जिद मुबारक से बाहर निकले, औरतों और मर्दों को रास्ते के अंदर इकट्ठे मखलूत चलते हुए देखा, अल्लाह के नबी बर्दाश्त नहीं कर सके। नमाज खत्म हुई, सहाबा बाहर निकले, बाहर निकलने वाले आम इंसान नहीं थे, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, तलहा, जुबैर, अब्दुल रहमान इब्ने औफ, अल्लाह के नबी के जलील कदर सहाबा है, और इधर इधर आयशा है, हफ्सा है, फातिमा है, रुकैया है, उम्मे कुलसूम है, सौदा है, ज़ैनब है, मैमूना है, इधर भी अजीमुश्शान ईमान वाले हैं, इधर ईमान वाले हैं, लेकिन उनका मखलूत इज्तमा जो पर्दे में छुपे हुए हैं, जो चादरों में छुपी हुई है, अल्लाह के नबी को पसंद नहीं आता। फरमाते हैं, और तो तुम्हें कोई हक नहीं रास्ते के दरमियान में चलने का, तुम दीवारों से लगकर चला करो, और मर्दो तुम दरमियान में चला करो। अल्लाह के नबी नमाज खत्म होने के बाद मस्जिद से निकलने वाले सहाबा और सहाबियात के इख्तलात को पसंद नहीं करते, और आज अल्लाह के नबी की पैदाइश का नाम लेकर जालिमों ने, दीन के मुजरिम और डाकुओं ने नंगी औरतों और मर्दों को, नौजवान लड़कों को बाजारों के अंदर इकट्ठा कर दिया। महफिल नात है, खुशबुओं में लगी हुई, मेकअप पे लगी हुई, मेकअप से सजी हुई औरत, नौजवान लड़की, आज इसे कोई रोक कर तो दिखाए कि तू घर से बाहर ना निकल, इसे कोई कहे तो सही तू खुशबू लगा के बाहर जा रही है, ये कहेगी जश्न ईद मिलादुन नबी मनाने के लिए जा रही हूं। हालांकि रसूलुल्लाह तो फरमाते हैं, जो औरत खुशबू लगाए फिर अपने घर से बाहर निकले, किसी ना महरम के नाक तक उसकी खुशबू पहुंचे, फहिया ज़ानियतुन, ज़ानियतुन, ज़ानिया, ये ज़ानिया है, ज़ानिया है, ज़ानिया है। खुशबू लगी हुई औरत गैर मर्दों को अपने तरह माइल करने वाली, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके इस फेल पर इसको जानिया करार दे रहे, और आज उम्मत मुहम्मदिया, उम्मत कुरान, उम्मत इस्लाम, उम्मत ईमान अपनी नौजवान बच्चियों को तैयार करवा के घर से निकाल देती है, जाओ तुम भी जश्न ईद मिलादुन्नबी मना कराओ। औरतों और मर्दों का इख्तलात मामला सिर्फ यहीं तक नहीं, हमने अपनी आंखों से देखा, अल्लाह की कसम, रावलपिंडी के उस जुलूस से जब मैं गुजरा, कुछ नौजवान नजर आए जिन्होंने नकली दाढ़ी अपने चेहरों पे सजाई हुई, सफेद नकली बाबा बना हुआ, जुल्फे भी हैं और नकली दाढ़ी भी है, नकली दाढ़ी सजी हुई। मैं आपसे सवाल करता हूं, अगर ये नकली दाढ़ी कोई हिंदू लगाकर आए, कोई ईसाई लगाकर आए, कोई काफिर लगाकर आए, आप बर्दाश्त करोगे? क्या कहोगे? ये हमारे रसूल की सुन्नत की तौहीन कर रहा है, ये हमारे रसूल की सुन्नत का मजाक उड़ा रहा है, हम इसको बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन आज शैतान अल्लाह के नबी की सुन्नत का मजाक उससे उड़वाता है जिसने बज़ाहिर मोहब्बत का चोला पहन रखा है, और हकीकत में वह काम वो कर रहा है जो रसूलुल्लाह की मोहब्बत की दलील नहीं बल्कि आपके दीन से दुश्मनी की दलील है। नकली दाढ़ी सुन्नत से मजाक, सिर्फ दाढ़ी ही नकली नहीं, बैतुल्लाह का मॉडल बना हुआ, मस्जिद नबवी का मॉडल बना हुआ। लाहौर के अंदर मैंने एक जुलूस में से गुजरते हुए देखा, घर से पाइप पानी का लगाया हुआ, चंद पत्थर रखे हुए, बैतुल्लाह का मॉडल है, मस्जिद नबवी का मॉडल है, और थोड़ी सी ठेकरी बना के उसमें पाइप डाल के उसे कहते हैं ये जमजम का चश्मा जारी हो गया, हालांकि वो इस जालिम के घर की टोंटी का पानी है। बैतुल्लाह की तोहीन, मस्जिद रसूल की तोहीन। औरतें उस बैतुल्लाह को चूमती भी है, उस मॉडल को चूमती भी है जो घर में बैठकर कागज कपड़े का बनाकर सजाया हुआ है, उसको चूमती हैं, उस पानी को तबर्रुक समझती हैं, और पूरा नक्शा बैतुल्लाह का अपने घर में ही बना लेती हैं। क्या ये अल्लाह के नबी के दीन की तोहीन नहीं? इस अमल को सवाब समझने वालों, इस अमल को दीन समझने वालों, बताओ अगर यह अमल दीन होता तो क्या रसूलुल्लाह के सहाबा इस पे अमल ना करते? और मामला सिर्फ इतना ही नहीं कि ये जालिम अपने इस अमल को दीन समझते हैं,
بلکہ معاملہ تو اس سے آگے ہے. ان کے جلوس ان کے اشتہارات پہ لکھا ہوا ہوتا ہے آج آمد مصطفیٰ ہے, سوائے ابلیس کے سارے جشن منا رہے ہیں. بڑا ہے یہ شعر, نہیں پڑا. سوائے ابلیس کے سارے خوشیاں منا رہے ہیں, یعنی جس کو خوشی نہیں ہے, جو جشن عید میلاد النبی نہیں مناتا وہ کافر ہے, وہ شیطان ہے, وہ ابلیس ہے, وگرنہ سارے جشن منانے کے لیے روڈ پر آ چکے ہیں. سوچئے یہ زہر سے بھرا ہوا تیر کہاں تک جاتا ہے. عید میلاد النبی کا جلوس نہ نکالنے والوں کو شیطان کہنا, ابلیس کہنا, کافر کہنا, گستاخ رسول کہنا, یہ جملہ کتنا خطرناک ہے اور کہاں تک اس کے زہر کی رسائی ہے, ذرا غور کی کبھی آپ میں. سوچئے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو بکر نے یہ جلوس نکالا, عمر نے نکالا, عثمان نے نکالا, علی و زبیر نے نکالا, طلحہ و معاویہ نے نکالا, حسن اور حسین نے نکالا, کیا اللہ کے نبی کے مکے کے ساتھیوں نے نکالا, اہل بدر نے نکالا, بیت رضوان والوں نے نکالا, بیت جنگ احد والوں نے نکالا, اہل مدینہ نے نکالا, انصار اور مہاجر نے نکالا؟ جب نہیں نکالا تو پھر یہ جملہ کیا صحابہ کو نہیں لگتا کہ جو اللہ کے نبی کے میلاد کا جشن نہیں مناتا, جلوس نہیں نکالتا, وہ کافر ہے, وہ شیطان ہے, وہ ابلیس ہے, وہ گستاخ رسول ہے, تو بتاؤ پھر رسول اللہ کے صحابہ کو کیا کہو گے؟ یہ جملہ چھوٹا نہیں ہے, یہ تکفیر کا جملہ ہے, یہ کفر کا جملہ ہے. بتاؤ پھر صحابہ کس کیٹیگری میں آئیں گے؟ تابعین نے جلوس نہیں نکالا, تابعین کو کیا کہو گے؟ تبا تابعین نے نہیں نکالا, ان کو کیا کہو گے؟ محدثین نے نہیں نکالا, ان کو کیا کہو گے؟ ائمہ دین نے نہیں نکالا, ان کو کیا کہو گے؟ خود امام ابو حنیفہ نے نہیں نکالا, اس کو کیا کہو گے؟ اگر یہ دین ہوتا, اگر یہ اسلام ہوتا, اگر یہ ایمان اور عقیدہ ہوتا, اگر یہ محبت کا طریقہ ہوتا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کی تعلیم دے کر جاتے, خود اس کی تعلیم دیتے, خود یہ سبق پڑھا کر جاتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابہ, سوچئے ذرا اللہ کے لیے, جو نبی کے لیے اپنی جان قربان کر دیا کرتے تھے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کٹ مرنے کو اپنے لیے باعث سے اجر سمجھتے تھے, کہ عورت دوڑتی ہوئی آتی ہے, پوچھتی ہے کہ اللہ کے نبی کس حال میں ہے, جواب دینے والا کہتا ہے تیرا خامن شہید ہو گیا, وہ پھر پوچھتی ہے اللہ کے نبی کس حال میں ہے, دوسرا کہتا ہے تیرا بیٹا شہید ہو گیا, وہ کہتی ہے اللہ کے نبی کس حال میں ہے, تیسرا کہتا ہے تیرا دوسرا بیٹا بھی شہید ہو گیا, وہ کہتی ہے اللہ کے نبی کس حال میں ہے, جواب ملتا ہے تیرا ایک اور بیٹا شہید ہو گیا, وہ کہتی ہے اللہ کے نبی کس حال میں ہے, جواب ملتا ہے اللہ کے نبی خیریت سے ہیں, اللہ کے نبی صحت یاب ہیں, اللہ کے نبی محفوظ ہیں. آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتی ہے اور زبان حال سے کہتی ہے اللہ کے نبی کائنات برباد ہو جائے, جب آپ کو میں دیکھتی ہوں آپ صحیح اور سلامت ہیں, آپ تندرست ہیں, آپ حفاظت سے ہیں, اللہ کی قسم میرے سارے غم دور ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں احد کے میدان میں, احد کے میدان میں دائیں دیکھتا ہوں ایک عورت میری حفاظت کرتی ہوئی نظر آتی ہے, بائیں دیکھتا ہوں وہی ادھر لڑتی ہوئی نظر آتی ہے. ایک صحابی اللہ کے نبی کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں, آپ کے اپنے سینے کو ڈھال بنا کے آپ کو اس کے پیچھے محفوظ کر لیتے ہیں. ابو بکر کہتے ہیں میں نے اس کے جسم پر لگے ہوئے زخموں کو دیکھا, اس دن اس کو 80 زخم لگے تھے. جو صحابی 80 زخم کھا سکتے ہیں, جو صحابی نبی کو بچاتے ہوئے اپنے بچوں کو کٹوا سکتے ہیں, بتاؤ وہ عید میلاد النبی کا جلوس نہیں نکال سکتے تھے؟ ان کے لیے سیویاں کھانا, بوتلیں پینا, جلوس نکالنا, گلے میں ہار ڈالنا, یہ مشکل کام تھا؟ جنہوں نے کہا تھا اے نبی ہم اصحاب موسیٰ نہیں ہیں, اگر آپ اللہ کی قسم ہمیں کہو کہ اس سمندر میں چھلانگ مار دو, ہم ادھر آپ کی زبان مبارک سے جملہ پورا ہوگا ادھر یہ کام کر گزریں گے. عورت دوڑتی ہوئی آئی تھی, کہا تھا اللہ کے نبی میرا خامن آپ کا صحابی
पहली रात है, इब्तदाई रातें हैं शादी की, मेरे साथ मेरे हुजरे के अंदर था। आपने मुनादी देने वाले को भेजा कि आवाज लगाओ, जो अल्लाह पर ईमान रखता है, क़यामत पे ईमान रखता है, वो मैदान जिहाद के लिए निकले। ऐ अल्लाह के नबी, मेरे खामिन ने गुस्ल करना भी गवारा, आपका हुक्म सुन के दौड़ाए, वो शहीद हो गए। अल्लाह के नबी, हंजला पे तो गुस्ल वाजिब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी लाश देखते हैं, लाश से पानी के कतरे गिर रहे। फरमाते हैं, अल्लाह की बंदी खुश हो जा, तेरे खाविंद पर गुसल वाजिब था, इसको गुसल आसमान वाले का फरिश्ते देकर गए हैं। जो अल्लाह के नबी का हुक्म सुन के चंद लम्हों की ताखीर बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, क्या यह मुमकिन है कि उनके लिए ईद मिलादुन नबी का जुलूस निकालना मुश्किल था, घोड़े बाहर निकालना मुश्किल थे? ये अमल सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, बल्कि ये अल्लाह के नबी के दीन में इजाफा है। और रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, कुल्लु मुहदथतिन बिदअ, हर नई चीज दीन इस्लाम में बिदअत है, कुल्लु बिदअतिन दलाला, हर बिदअत गुमराही है, कुल्लु दलालतिन फिन्नार, हर गुमराही इंसान को जहन्नम में लेकर जाती। लेकिन आइए जरा यहां पर एक और पर्दा उठाता जाऊं। ये शैतान मौलवियों के रूप में आकर इस उम्मत को जश्न ईद मिलादुन नबी मनाने के लिए इतना सरगर्म क्यों करता है? इसलिए कि असल काम सीरतुन नबी था, असल चीज सीरतुन नबी थी। शैतान ने इनसे सीरतुन नबी, इत्तबाए रसूल छीन ली और जश्न ईद मिलादुन नबी दे दिया कि साल के बाद एक जुलूस निकाल लेना, दरमियान में जो तुम्हारा जी कहता है वो करते रहो। मगर ना सोचिए, अल्लाह के लिए ईद मिलादुन नबी का यही मतलब है ना कि आप कहां पैदा हुए, किसकी औलाद थे, बाप का नाम क्या था, मां का नाम क्या था, जाए पैदाइश क्या थी, तारीख क्या थी, दिन क्या था? क्या अबू जहल को इन बातों से इनकार था, अबू लहब को इनकार था, अहले मक्का को इनकार था? वो ये बात नहीं मानते थे कि रसूलुल्लाह अब्दुल्ला के बेटे हैं, अमना के लाल है, अब्दुल मुत्तलिब के पोते हैं, अबू तालिब के भतीजे हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन बातों को कुफारे मक्का नहीं मानते थे? वो तो मानते थे, वो तो सादी कहते थे, वो तो अमीन कहते थे। इन्हीं की बात के बकौल अबू लहब ने तो लौंडी को आजाद कर दिया, बकौल इनके मानते हैं। ठीक है, ये सारे कुफारे मक्का अल्लाह के नबी के दुश्मन कब बने? जब आपने ये कहा लोगों मेरा मिलाद मनाना शुरू कर दो, तब मुझ दुश्मन बने। जब ये कहा लोगों मान लो कि मैं 12 रबीउल अव्वल को, 9 रबीउल अव्वल को पैदा हुआ हूं, तब सारे दुश्मन हो गए। सब साथ रहे, आपको सादी कहते रहे, अमीन कहते रहे। दुश्मनी का आगाज कब हुआ? जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहा, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ मक्का वालों ऐलान कर दो, ला तो उज्जा इला नहीं है, सच्चा रब अल्लाह इला। जब अल्लाह के नबी ने सीरतुल नबवी के वरक पलटने शुरू किए, अपनी जिंदगी को दावत है तौहीद देना शुरू की, अपनी जिंदगी में ला इलाहा इल्लल्लाह का वाज़ा बुलंद किया, मूर्तियों के सामने झुकने वालों को अल्लाह के सामने झुकने का आवाज़ा बुलंद किया, सारे कुफारे मक्का रसूलुल्लाह सल्लम के दुश्मन हो गए। असल काम ईद मिलादुन नबी नहीं, असल काम सीरतुल नबी है। नबी की सीरत क्या है, नबी की जिंदगी क्या है? बदर की जंग क्यों हुई? क्या इसलिए कि कुफारे मक्का जश्न ईद मिलादुन नबी के दुश्मन थे? नहीं, इसलिए कि वो सीरतुल नबी के दुश्मन थे। नबी की सीरत क्या है, नबी का किरदार क्या है? दुश्मन आकर कहते हैं, चचा, नबी के चचा अबू तालिब को, अपने भतीजे को रोक ले, ये ला इलाहा इल्लल्लाह का आवाजा लगाता है, ये अल्लाह के अलावा ना कोई मुश्किल कुशा, ना हाजत रवा, ना गौसे आदम, ना बरी करने वाला, ना औलाद देने वाला, ना रिजक देने वाला, ना सेहत देने वाला, ना इबादत किए जाने के काबिल, ये आवाज़ लगाता है, इल्लल्लाह, सिर्फ अल्लाह है जिसकी इबादत की जाए, अल्लाह है जिसको पूजा जाए, अल्लाह है जिससे मांगा जाए, अल्लाह है जिसके आगे झुका जाए। और ये आवाज़ हमारे बुतों के लिए गाली है, इसको कहो ये काम ना करे।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, चचा मेरे एक हाथ पे सूरज रख दो, अगर ये आपकी कौम मेरे एक हाथ पे सूरज रख दे, एक हाथ पे चांद रख दे, ये काम कर भी गुजरे, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत से बाज नहीं आ सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या है? जिस सीरत से कुफार को दुख था, जिस सीरत से काफिर जला करते थे, वो सीरत ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत है, वो सीरत अल्लाह की इबादत है, गैरुल्लाह की इबादत से रिश्ता तोड़ना है। शैतान ने हमसे सीरतुल नबी तो छीन लिया, हमसे सीरतुल नबी को छीन लिया और जश्न ईद मिलादुल नबी को दे दिया। अब जो काम कुफारे मक्का करते थे वही काम आज कलमा पढ़ने वाला करता है। कुफारे मक्का खड़ी हुई मूर्ति, जो मूर्ति अंबिया की, इब्राहिम, इस्माइल, ईसा, मरियम, इनकी मूर्तियां थी, वो इसको सजदा करता था, तो क्या आज लाहौर वाले बाबा हजवेरी की कब्र पे सजदा नहीं करते? कुफारे मक्का इन बुतों को पुकारा करते थे जो औलिया अल्लाह की मूर्तियां थी, तो क्या आज या गौसे आजम मदद के नारे हमारे चैनलों पर आकर तहरुल कादरी नहीं लगाता? क्यों टेलीविजन पर नाच चलती है या गौस अल मदद, या गौस अल मदद? यही काम कुफारे मक्का करते थे, वो कहा करते थे ये लात मदद करता है, उज्जा मदद करता है, हुबल मदद करता है। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला इलाहा इल्लल्लाह का आवाज़ बुलंद किया, कुफारे मक्का को तकलीफ हुई। सोचिए अल्लाह के लिए, मेरी बातें कड़वी हैं लेकिन आपसे माफी मांगते हुए एक सवाल करता हूं, सोचिए जंगे बदर अल्लाह के नबी और कुफार के दरमियान क्यों हुई? एक सवाल है या नहीं, जंगे बदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुफार के दरमियान क्यों हुई? क्या इसलिए हुई कि कुफार मक्का नौ रबी अव्वल को पैदाइश रसूल के मुनकिर थे, बारह रबी अव्वल को पैदाइश रसूल के मुनकिर थे, मेलाद के मुनकिर थे, नबी के हसब नसब के मुनकिर थे, जाए पैदाइश के मुनकिर थे, शहर पैदाइश के मुनकिर थे? नहीं, वो सीरत रसूल के मुनकिर थे, वो ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत के मुनकिर थे, वो तौहीद के मुनकिर थे। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर का मार्का उनको कुफार से लड़ा। आज भी करने के काम, आज भी करने के काम, अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम की सीरत को अपने सीने से लगाओ, नबी की सीरत को अपनाओ। दावत देने के लिए नमाज की दावत, रोजे की दावत, हज की दावत, जकात की दावत, लड़ाई की दावत, सदका खैरात की दावत, यतीमों की परवरिश की दावत, ये सारी दावतें बेकार हैं जब तक पहले ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत ना हो। अहले मक्का के अंदर शिर्क था या नहीं था? जिना भी था, कत्ल भी था, चोरी भी थी, डाके भी थे, सारा कुछ था। रसूलुल्लाह सल्लम ने सबसे पहले किस चीज की दावत दी? ला इलाहा इल्लल्लाह की। कबर परस्ती का इनकार, बुत परस्ती का इनकार, औलिया अल्लाह की पूजा का इनकार, बुजुर्गान दीन की पूजा का इनकार, अंबिया की मूर्तियों की पूजा का इनकार, एक अल्लाह की इबादत का इकरार, यह बुनियादी दावत है। सीरतुल नबी को अपने सीने से लगाओ, हर मैदान के अंदर एक एक कदम के ऊपर। आप इमाम हो, आप इमाम हो, मदीने के इमाम को अपने लिए आइडियल समझो। आप कायद हो, जंगे बदर के कायद को अपने सामने रखो। आप बेटे हो, आमना के लाल को अपना आइडियल बनाओ। आप बाप हो, फातिमा के बाप को अपना आइडियल बनाओ। आप उस्ताद हो, अस्हाबे सुफा के उस्ताद को अपना आइडियल बनाओ। आप शहनशाह बादशाह हो, मुल्क के सदर हो, मुल्क के सदर हो, मुल्क के बादशाह हो, मुल्क के अमीर हो, तो मदीने के बादशाह को अपने सामने रखो, मदीने के हुक्मरान को अपने सामने रखो, मदीने के लीडर को अपने सामने रखो। आप जिंदगी के जिस फील्ड में हो, हर फील्ड के अंदर आइडियल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हर फील्ड के अंदर, कोई ताजर है खुदीजा के ताजर को देखे, कोई मैदान ऐसा नहीं जिसमें अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम आपके लिए और हमारे लिए नमूना ना हो, आपके लिए और हमारे लिए रहबर ना हो, आपके लिए और हमारे लिए कुदवा ना हो, उस्वाए हसना ना हो, हर मैदान के अंदर।
और फिर रसूलुल्लाह सल्लम की हदीस को अपने दिल में उतार लो। फरमाया मन अहब्बा सुन्नती फकद अहब्बानी व मन अहब्बानी काना मअय्या फिल जन्ना, जो मेरी सुन्नत से मोहब्बत करता है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, और जो अल्लाह के नबी की सुन्नत से मोहब्बत करता है वो जन्नत में रसूलुल्लाह के साथ यूं होगा। ये ईद मिलादुन्नबी का जश्न, ये जलूस, ये बिदअत है, हराम है, गुनाह है, जिंदगी को बर्बाद कर देने वाला अमल है। ना खुद शरीक हो, ना बच्चों को शरीक होने दे, ना औरतों को बाहर निकलने दे। अगर ये अमल दीन होता, इसका जिक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में मौजूद होता। और वैसे भी अगर गौर करें, अकल के भी खिलाफ है, लोगों के बनाए हुए अकीदों पर भी गौर करें तो ये जलूस उनके अकीदों से टकराता है। कैसे? क्यों टीवी पे सुन लें आजकल आप, वो कादरी साहब की नात लगी होती है, नीचे की आमद मरहबा, प्यारे की आमद मरहबा, मदनी की आमद मरहबा। अब सोचिए आमद किसकी होती है? जो पहले से मौजूद, बोलो, जो पहले से मौजूद ना हो, अब यहां नहीं है और फिर उनकी आमद हो गई, उसी की आमद को मरहबा कहा जाएगा। और इन हजरात का अकीदा क्या है कि अल्लाह के नबी का नूर कब से है? अल्लाह के नबी का नूर एक सितारे में कब से है? जब ना जमीन था, ना आसमान था, ना आदम था, कुछ भी नहीं था, अल्लाह ने अपने नूर से, आपने नहीं सुना अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नूरुम मिन नूरिल्लाह, अल्लाह ने अपने नूर से रसूलुल्लाह का नूर पैदा किया। जब कुछ नहीं था तो नबी का नूर था, हैं? नबी तो शुरू से है, तो आमद किस बात की? अगर तुम 9 रबीउल अव्वल को या 12 रबीउल अव्वल को जश्न आमद रसूल मनाते हो तो अल्लाह के लिए सोचो, तुम्हारा अपना अकीदा है कि जब कुछ नहीं था रसूलुल्लाह थे, तो आमद तो उसकी होती है जो पहले ना हो। अच्छा, अभी स्टीकर बड़े खूबसूरत छपे हुए मिलेंगे आपको दावत इस्लामी के, सुना है हर आशिक के घर तशरीफ लाते हो, हमारे घर में भी हो जाए चरागां या रसूल अल्लाह। सुना है हर आशिक के घर तशरीफ लाते हो, तशरीफ कौन लाता है? जो मौजूद, बोलो, जो मौजूद ना हो वही तशरीफ लाता है, और जो पहले से मौजूद हो वो तशरीफ नहीं लाया करता। दूसरे कीदे पे गौर करो, आगे ताज वाले, ये अलग बात है कि आम आदमी उठकर देखता है, कह रहे आगे आगे कहां आगे यार, नजर तो कहीं भी नहीं आई। वो जुबाने हाल से नाथ खान कहता है कि बेवकूफ, तुझे पागल बनाने के लिए हमने तो शेर में बात समझा दी थी कि आ गए। ताज वाले, तू समझा ही नहीं, हमने तो बता दिया था कि आए गए, और खाने पीने के हलवे के लिए हमारा पेट शरीफ आगे है, जो देना है हमें, तो नबी तो आके चले भी गए। आगे ताज वाले, दम बदम पढ़ो दरूद, हजरत भी हैं अब यहां मौजूद। तो सोचो, सुना है हर आशिक के घर में तशरीफ लाते हो, हमारे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल्ला, तशरीफ वो लाता है जो मौजूद ना हो। आगे आता वो है जो पहले मौजूद ना हो, कुर्सी उसके लिए खाली सजा के रखी जाती है जो अभी महफिल में ना आया हो। और तुम्हारा अकीदा है कि रसूलुल्लाह हाजिर नाजिर हैं, है या नहीं है? अकीदा है कि अल्लाह के नबी हाजिर नाजिर हैं। जो हाजिर नाजिर हो, कैसे हाजिर नाजिर, कभी गौर किया आपने? बरेलवियों के बहुत बड़े आलिम तस्करा गौसिया के अंदर, गौस अली शाह कलंदर कादरी उस मौलवी का नाम है, उसकी किताब है तस्करा गौसिया, सफा नंबर भी लिख लो, किसी से बात हो तो बता सको, 290 सफा नंबर पर, जो मुश्ताक बुक कॉर्नर उर्दू बाजार ने शाया की है, उस पर लिखते हैं नबी की हाजिर नाजिर होने की दलील। कितने हाजिर नाजिर हैं? क्या आपने पूछा जिब्राइल वही कहां से लाते हो? कहा सिद्रतुल मुंतहा पे रुक जाता हूं, वही की आवाज आती है, लाके आपको पहुंचा देता हूं। कहा कभी देखा है कि ऊपर कौन बैठकर वही करता है? कहा कभी नहीं देखा। कहा इस दफा जाओ जरा देखना कि ऊपर वही कौन कर रहा है। जिब्रील आवाज के पीछे पीछे चलना शुरू हो गए, चढ़ते गए और जब अरश पे पहुंचे तो क्या देखते हैं? खुद रसूलुल्लाह अरश पे बैठकर वही कर रहे हैं। जिब्रील ने वहीं खड़े खड़े मदीने में जाती मारी तो देखा मदीने के अंदर मस्जिद नबवी में रसूलुल्लाह बैठे हुए हैं। अरश पे देखा, फिर रसूलुल्लाह, फरश पे देखा, फिर रसूलुल्लाह।
कहता मुझे नहीं पता तू ओ है ओ तू है तू ओदे विचों ओ तेरे विचों मैनू इतने हाजिर नासिर अल्लाह के नबी अरश पे जाओ तो वहां है फरश पे आओ तो वहां है हर जगह अल्लाह के नबी है। आपका अकीदा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर नाजिर हैं तो एक सवाल जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर नाजिर हो तो फिर तुम ये क्यों कहते हो कि हमारे घर में भी हो जाए चरागा या रसूलुल्लाह वो तो पहले से तुम्हारे घर में मौजूद है। ये तुम क्यों कहते हो आगे आगे ताज वाले नबी तो पहले से ईद मिलादुन्नबी की महफिल में मौजूद है फिर ये ताहिरुल कादरी साहब मीडिया पे आकर क्यों कहते हैं कि अल्लाह के नबी कराची में आए थे और मैंने इस्तकबाल किया था और फिर आपने कहा था मैं नाराज होकर जा रहा हूं क्योंकि मेरा इस्तकबाल करने के लिए कोई नहीं आया। आता तो वो है जो हो ना, तुम्हारा अकीदा तो यह है कि नबी हाजिर नाजिर है, जो हाजिर नाजिर हो वो आया, जो पहले से मौजूद हो वो पैदा नहीं हुआ करता। मीठे की आमद मरहबा खाने का ढोंग है। और एक और बात समझा दूं, मैं मिसाल देके समझाता हूं, मैं आपके सामने खड़ा दर्स दे रहा हूं, अगर मेरे शेख मेरे उस्ताद मेरे बुजुर्ग आ जाएं जिन्होंने मुझे पढ़ाया लिखाया तो क्या ख्याल है उनको बिठाकर मैं दर्स देता हुआ अच्छा लगूंगा? शेख के होते हुए उस्ताद के होते हुए कि देखो यार उस्ताद बैठा है और ये शागिर्द दर्स दे रहा है, ठीक है फिर उस्ताद को बिठाया जाता है। ये तो एक आम छोटी सी मिसाल, नबी की मिसाल इससे बहुत आला। रसूलुल्लाह की मौजूदगी में कोई और इमाम बन सकता है? अल्लाह के नबी की मौजूदगी में कोई और क़यादत कर सकता है? मेराज के मौके पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा था बैतुल मक़दस में लोगों की इज्तमा को, कौन लोग हैं? कहा आपसे पहले गुजरने वाले अंबिया हैं, आदम इब्राहिम इस्माइल ईसा मूसा अलैहिमुस्सलाम। खड़े क्यों हैं? नमाज पढ़नी है, पढ़ते क्यों नहीं? इमाम की इंतजार है। इमाम कौन बनेगा? जिब्राइल कंधे से पकड़ के नबी को मुसल्ले पे खड़े करके जुबाने हाल से ऐलान करता है आदम से लेके ईसा तक सारे नबी हो, मोहम्मद की मौजूदगी में कोई और मुसल्ले इमामत पे चढ़ सकता? नबी हो कोई और इमाम नहीं बन सकता। अबू बकर इमाम बने थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद अपने उल्टे कदमों वापस सफ में आ गए थे, अल्लाह के नबी ने सलाम फेरने के बाद कहा था अबू बकर तू पीछे क्यों हटा? कहा अबू कहाफा के बेटे को जायज नहीं है, रसूल मौजूद हो और वो इमामत के मुसल्ले पे खड़ा। अगर तुम्हारा अकीदा कि आपकी मजलिस है ईद मिलाद में जश्न ईद मिलादुन्नबी में रसूलुल्लाह सल्लम आते हैं हाजिर नाजिर होते हैं तो बताओ फिर इमामत ताहिरुल कादरी क्यों करवाता है? इलियास कादरी क्यों करवाता है? इमामत रसूलुल्लाह से क्यों नहीं करवाते? ये खाने के ढोंग, ये पीने के ढोंग, ये अपनी जहन्नम को भरने के तरीके। अगर ये दीन होता फिर अपनी बात को दोहरा दूं, दीन रसूल पूरा हो चुका है, दीन इलाही पूरा हो चुका है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयत उतर गई अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, दीन पूरा हो गया, अब जो अमल इसमें डाला जाएगा वो नेकी की उम्मीद से हो, वो सवाब की उम्मीद से हो, वो इस्लाम नहीं बन सकता, क्योंकि इस्लाम तब बनता है जब मदीने वाला उस पे मोहर लगा देता है। और ईद मिलादुन्नबी का मसला ना अल्लाह के नबी की सुन्नत से साबित है, ना आपके सहाबे किराम के तर्ज अमल से साबित है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, अल्लाह हमारी खताओं को माफ़ फरमाए, अल्लाह हमें उतने दीन पे अमल की तौफीक अता फरमाए जितना दीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दे कर गए। अल्लाह हमें दीन के अंदर बिदआत से महफूज रखे, बिदआत से बचाए, दीन में नया काम दाखिल करने से बचाए, क्योंकि लोगों इन बड़ा खतरनाक है, अल्लाह की कसम इंजाम बहुत बुरा है बिदत करने वालों का। हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर पर बैठे होंगे, अपने दस्ते मुबारक से पानी पिलाएंगे, अल्लाह के नबी सल्लम के हौज पर प्याले होंगे जितने आसमान के तारे हैं, इस तरह इतनी तादाद में प्याले होंगे। हौज़े कौसर का पानी, पानी तो सफेद रंग का होगा, दूध की शक्ल का होगा और उसका जायका शहद से ज्यादा मीठा होगा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्ते मुबारक से हौज़े कौसर का जाम पिलाएंगे। अल्लाह तुझे तेरे प्यारे अस्मा और सिफात का वास्ता देकर हम सवाल करते हैं, अल्लाह हम जितने यहाँ बैठे हैं अल्लाह हम सबको हमारे प्यारे नबी के हाथ से हौज़े कौसर का पानी नसीब फरमाना।
اللہ ہمیں اپنے نبی کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی نصیب فرمانا, ہمیں اپنے نبی کے جھنڈے کے نیچے جنت الفردوس میں داخل فرمانا. رسول اللہ فرماتے ہیں امت آ رہی ہوگی, پانی پی رہی ہوگی, جو ایک مرتبہ میرے ہاتھ سے حوض کوثر کا جام پی لے گا جنت میں داخل ہوتے وقت تک دوبارہ اس کو پیاس نہیں لگے گی. کچھ لوگ آئیں گے, چہرے چمکتے ہوں گے, ہاتھ چمکتے ہوں گے, کوہنیے بازو چمکتی ہوں گی, قدم چمکتے ہوں گے. یہ دلیل ہے کہ وہ وضو کرنے والے, وہ چہرے نماز پڑھنے والے, فرشتے درے اٹھا کر ان کو ماریں گے, نبی کے درمیان اور ان کے درمیان دیوار کھڑی کر دیں گے. میرے رحمتوں بھرے نبی فرمائیں گے امتی امتی, میری امت ہے, ان کو آنے دو, کیوں مارتے ہو, ان کو آنے دو, کیوں مارتے ہو, دیوار کیوں کھڑی کی ہے, آنے دو, میری امت ہے وضو کرنے والی, نماز پڑھنے والی, میں اپنے ہاتھ سے ان کو پانی پلاؤں گا. فرشتے جواب میں کہیں گے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انک لا تدری, یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انک لا تدری, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہیں جانتے. آپ کیا خیال ہے, فرشتے بھی سارے وابی ہیں, فرشتے بھی سارے وابی ہیں, فرشتے کہیں گے آپ نہیں جانتے, حالانکہ نبیوں کو تو علم غیب ہوتا ہے. فرشتے پھر کیوں کہہ دیں گے آپ نہیں جانتے, آپ نہیں جانتے, آپ کے مر جانے کے بعد. لگتا ہے فرشتے پکے وابی ہیں, کیونکہ نبی مرے ہوئے اور جو نبی کو مرا ہوا کہے وہ تو گستاخ ہے. اگلا درس انشاءاللہ ہم وفات رسول پہ ہی دیں گے انشاءاللہ, اللہ نے زندگی دی اور بتائیں گے نبی کو مردہ کہنا توہین ہے یا نہیں. فرشتے کہہ رہے ہیں اے نبی آپ نہیں جانتے, ما احدثوا بعدک, آپ کے مر جانے کے بعد, دنیا چھوڑ جانے کے بعد, دنیا سے اٹھ جانے کے بعد انہوں نے آپ کے دین میں کیا کیا اضافہ کیا, کیا کیا بدعات شامل کی, آپ نہیں جانتے. اللہ کے نبی کیا فرمائیں گے, سہکن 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 لمن غیر بعدی, جس نے میرے بعد میرے دین کو بدل ڈالا آج محمد کی آنکھوں سے دور کر دو. اللہ ہمیں ان بد نصیبوں میں شامل نہ فرمانا, اللہ ہمیں ان اہل بدعت میں شامل نہ فرمانا, اللہ ہمیں ان بد نصیبوں اور بد بختوں کے اندر شامل نہ فرمانا جن کے بارے میں نبی کہیں گے ان کو میری نگاہوں سے دور کر دو. اللہ ہمیں ان میں شامل فرمانا. ہمارے عمل تو ایسے نہیں لیکن تیری رحمت بڑی وسیع ہے مولا, ہمیں ان میں شامل فرمانا جس سے تو راضی ہوا اور وہ تیرے پاس اس حال میں آئے کہ تو ان سے راضی ہوا وہ تجھ سے راضی ہوئے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور.